हाय, लेट्स ओपन द पार्सल फ्रॉम 99 होलसेल स्टोर। तो ये पार्सल मेरा नहीं था। तो पहले हमको रिसीव हुआ ये मैट जो बहुत ज़्यादा वाटर सोक कर देता है। ये है स्टोरेज बॉक्सेस, मतलब बॉक्स नहीं, ये पता नहीं क्या है जिसमें आप बहुत कुछ स्टोर कर सकते हो। ये है ड्रेनेज पाइप, ये है वॉशिंग मशीन में डालने का कुछ सामान, एंड दिस इज़ मोबाइल होल्डर विद द स्टिकर। And this was my favorite. This is a bangle holder and it's so cute. And lastly this is जो आपको सोप वगैरह रख सकते हो आप किचन के लिए. And that's it. Thank you for watching. Follow for more.